मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम चैप्टर 5 पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? चैप्टर 5 पढ़ेंगे, जिसका क्या नेम है? फोनिक साउंड ऑफ ओ। फोनिक साउंड ऑफ ओ। ओके, तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे फोनिक साउंड ऑफ ओ। फोनिक साउंड ऑफ ओ। रीड द वर्ड अलाउड एंड लर्न। क्या करने हैं इनको? पढ़ने और लर्न करने हैं। क्या करने हैं? पहले इनको अच्छे से पढ़ने हैं, फिर इनको लर्न करने हैं। ओके, तो क्या करेंगे? इसको पहले पढ़ेंगे और फिर बाद में इसको लर्न करेंगे। ये क्या है? DOT डॉट। DOT डॉट। जब हमें ओ वाले वर्ड्स को स्पीक करते हैं तो इसमें साउंड किसका आता है? इसमें साउंड ओ का आता है। किसका आता है? ओ का आता है। ओके, जब आप इनको स्पीक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें साउंड किसका आ रहा है। DOT डॉट, GOT गोट, COT कोट, POT पोट, HOT होट, NOT नोट, ROT रोट। ROT रोट। तो इसमें साउंड किसका आ रहा है? इसमें साउंड ओ का आ रहा है। ओके, DOT डॉट, GOT गोट, COT कोट, POT पोट, HOT होट, NOT नोट, ROT रोट। ओके, बाद में कौन से वर्ड स्पीक करेंगे? OD वाले। OD वाले। NOD नोड, NOD नोड, SOD सोड, SOD सोड, COT कोड, COD कोड, ROD रोड, ROD रोड, POD पोड, POD पोड, TOD टोड, MOD मोड, TOD टोड, MOD मोड। तो इसमें भी साउंड किसका आ रहा है? इनमें भी साउंड ओ का आ रहा है। किसका आ रहा है? ओ का आ रहा है। ओके, तो हमको क्या करना है? जब हमें ओ वाले वर्ड से स्पीक करेंगे तो इसमें साउंड किसका निकलेगा? ओ का निकलेगा। हिंदी फ्रेंड, ओ का निकलेगा। ओके, नेक्स्ट क्या है? ओन। ON ओन। तो क्या है? NON नोन, NON नोन, SON सोन, SON सोन, BON बोन, BON बोन, DON डोन, DON डोन, TON टोन, TON टोन, CON कोन, CON कोन, WON वोन, WON वोन, NON नोन, SON सोन, BON बोन, DON डोन, TON टोन, CON कोन, WON वोन, WON वोन। ओके, तो इसमें भी साउंड किसका आ रहा है? इसमें भी साउंड ओ का आ रहा है। किसका आ रहा है? ओ का आ रहा है। किसका आ रहा है साउंड? ओ का आ रहा है। ओके, फिर देखेंगे OP वाले वर्ड्स। TOP टोप, MOP मोप, COP कोप, HOP होप, POP पोप, LOP लोप, BOP बोप, BOP बोप। तो इसमें भी साउंड किसका आ रहा है? ओ का आ रहा है। किसका आ रहा है? ओ का आ रहा है। HOG होग, HOG होग, FOG फोग, FOG फोग, COG कोग, COG कोग, DOG डोग, DOG डोग, LOG लोग, LOG लोग, BOG बोग, BOG बोग, JOG जोग, JOG जोग। तो क्या होता है? जब हमें क्या करते हैं? ओ वाले साउंड को स्पीक करते हैं तो इसमें साउंड किसका निकलता है? किसका निकलता है? ओ का निकलता है। किसका निकलता है? ओ का निकलता है। ओके, तो क्या करना आज आपको? आज आपको इनको घर पे जो आपके पास बुक है उनमें ये दे रखे हैं, दे रखे हैं ना, तो इनमें आपको अच्छे से इनको क्या करोगे? इनको बार बार पहले तो अच्छे से स्पीक करोगे और बाद में आपको ये देखना है कि इसमें साउंड किसका निकल रहा है। तो इसमें साउंड किसका निकलेगा? ओ का निकलेगा। किसका निकलेगा? ओ का निकलेगा। ओके,
तो आपको क्या करना है, इनको अच्छे से स्पीक करना है। क्या करना है, इनको बार बार अच्छे से स्पीक करना है। ओके, और साउंड ऑफ ओ वाले वर्ड्स को आपको लर्न भी करना है। क्या करना है, इनको अच्छे से स्पीक भी करना है और अपनी नोटबुक में इनको अच्छे से राइट भी करना है और इनको आपको लर्न भी करना है। क्या करना है, लर्न करना है। ओके ओके बच्चों, तो आज आप क्या करोगे, इनको अच्छे से लर्न भी करोगे। ओके ओके बच्चों, इनको बार बार अच्छे से स्पीक करोगे। आप ये देखोगे इसमें साउंड किसका है, तो इसमें किसका साउंड आएगा, ओ का साउंड आएगा। ओके, और इनको बाद में अच्छे से लर्न भी करोगे। ओके ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक। ओके ओके, थैंक यू बच्चों।